हेलो गाइज, नमस्कार। भेरी टेच वन में आपका स्वागत है और स्वागत करता रहूँगा। दोस्तों, हम एक ऐसा सूचनाता चीज़ बताने जा रहे हैं दोस्तों कि हमारे मोबाइल का आवाज़ बहुत धीमा बजता है या फ़ोन आता है तो बहुत धीमा या धीमी आवाज़ की माध्यम से आवाज़ निकल रही है। तो दोस्तों, हम उसको सही किस तरह करें? तो दोस्तों, बिल्कुल आसान तरीका से हम 2-3 तरीका से सही कर सकते हैं। तो दोस्तों, आइए हम बताते हैं किस तरह। तो दोस्तों, यहाँ पे चले जाइएगा सेटिंग पर क्लिक कर कर अपना मोबाइल धीमा बजने के कारण सही करें। तो दोस्तों, यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन लिखा है, यहाँ पे इसको क्लिक करें और क्लिक कर कर दोस्तों, मान लीजिए दोस्तों हमारी ये पूरा कम है तो इसको हम ऑन कर दें। ये भी पूरा कम है तो इसको हम भी ऑन कर दें। तो ये भी कम है तो इसको हम ऑन कर दें। तो दोस्तों, यहाँ पे फिर से यहाँ पे अगर ये ऑन है तो इसको ऑफ कर दे। दोस्तों, ऑन नहीं रहने देना चाहिए, इसको ऑन कर दें, क्योंकि इस ऑन हो जाने के बाद ना कॉल आएगा ना कुछ भी नहीं सुनाएगा दोस्तों। तो इसको हम ऑफ कर दें दोस्तों। अगर दोस्तों एक और तरीक बताने जा रहे हैं कि दोस्तों हमारे यहाँ पे साइलेंट मीडिया विद नॉट डिस्प्यूटेड, इसको भी ऑफ रहेगा तो आवाज़ नहीं आएगा, एकदम कुछ भी आवाज़ नहीं आएगा दोस्तों। कॉल भी आएगा तो नहीं बुझाएगा, तो इसको हम ऑन कर दें दोस्तों। और एक और तरीका बता रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे सबसे ऊपर ये अगर रिंग का चिन्ह दिया, इसको इस तरह हो जाएगा तो ये भी नहीं सुनाएगा दोस्तों। अगर दोस्तों इस तरह रहेगा तभी आवाज़ आएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे और नीचे एक और तरीका बता रहे हैं, यहाँ पे वॉल्यूम में बॉटम फंक्शन, इसको दोस्तों रिंगटोन रहना पे वॉल्यूम पर रहना चाहिए, मीडिया पर नहीं रहना चाहिए, क्योंकि हमारे मीडियम वॉल्यूम पर एकदम धीरा सा आवाज़ आएगा। तो दोस्तों, हमारे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।